राहुल दरवाजा तोड़कर अंदर आता है। तुम सब ज्योति को क्यों मार रही हो? अरे ये क्या राहुल यहाँ पर कहाँ से आ गया? राहुल नेहा को एक तमाचा मारता है। राहुल अपना जैकेट निकालकर ज्योति को पहनाता है। ज्योति, तुम्हें अब डरने की जरूरत नहीं है। राहुल मुझे नेहा जान से मार देना चाहती थी। अरे राहुल, उस अजनबी लड़की के लिए अपनी वाइफ को तमाचे मार रहे हो। ज्योति कोई अजनबी लड़की नहीं है। ज्योति से मैं बहुत प्यार करता हूँ और ज्योति से ही शादी करूंगा। तुम सबको तो मैं पुलिस के हवाले करके ही मानूंगा। अरे नहीं राहुल, तुम ऐसा मत करो। हम अपनी गलती मानने के लिए तैयार हैं। हमें जो सजा देना है दे दो, लेकिन पुलिस के हवाले मत करो। तुम सबको पुलिस के हवाले नहीं करूंगा, लेकिन एक सजा दूंगा। मैं अपने सभी गार्ड से बोलता हूँ, इन सभी लड़कियों को जबरदस्ती दारू पिलाओ। सभी गार्ड उन सभी लड़कियों को जबरदस्ती दारू पिलाने लगते हैं। राहुल, हम सबको छोड़ दो। हमसे दोबारा अब ऐसी गलती नहीं होगी। अगर तुम सब ऐसी गलती करने की फिर से कोशिश करोगे तो तुम्हें मैं जान से मार डालूंगा। अगले पार्ट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।